दोस्तों ये हमदर्द का जो शानदार काढ़ा है, सर्दी खांसी जुकाम जैसे फ्लू अभी आजकल फैला हुआ है, तो इसमें इस पूरे काढ़े को पानी में डाल के और 2 बार इसको उबाल लें। तो लगभग 1.5 गिलास पानी में और 1 गिलास रह जाए तब पी लें। तो ये 33 ग्राम का 40 रुपये के आसपास में आता है और इसकी लिंक अगर मिली तो मैं आपको डाल दूँगा और ये अच्छा काम करता है, आप भी ट्राई करें।